हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। और हम खेल रहे हैं इंडियन बाइक ड्राइविंग ट्रीडी। इसमें मैं एक ट्रेन के पास वाला जो बड़ा सा टावर है उसमें जगह हूँ। और मैं यहाँ से पूरा शहर का नज़ारा देख सकता हूँ। यहाँ से काफ़ी अच्छा व्यू आ रहा है और मैं हेलीकॉप्टर से आया हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे बहुत मुश्किल से आया हूँ मैं। पहले नीचे चलते हैं। चैनल पे नए हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करके जाना। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा आगे जाके आपको दिखा देता हूँ ये कौन सा टावर है। तो ये गाइस वाला टावर है जो ट्रेन के सामने रहता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।